जरूरी नहीं कि हर लम्हे पर भगवान का नाम आए। वह लम्हा भी व्यक्ति से कम नहीं जब इंसान ही इंसान के काम आए। आप लोगों का सब्सक्राइब हमारे लिए आशीर्वाद, आप लोगों का कमेंट्स हमारे लिए आगे बढ़ने की ताकत। नवा गॉड फार्म आते रहेगा हमेशा नए वीडियो के साथ। नवा गॉड फार्म यूट्यूब चैनल की तरफ से सभी को